कैपकट ऐप रे वीडियो को एडिटिंग करती हेले किंतु जानी नाहंती केमिति वायरल साउंड इफेक्ट लगा जाए वीडियो रे। जदि जानी नाहंती वीडियोटी को पूरा देखंतु। एही वीडियो रे मु फुल प्रोसेस रे सिखेबाकु चेष्टा करिबी एवं आपण मानकु मु बहुत सहज रे सिखेइबी एवं को जगह रे वायरल साउंड इफेक्ट रहिछि ताहा भी मध्य भल भाव जानी पारिबे कैपकट ऐप रे। जहा कि आपण मान जदि जानी नाहंती ताहले आपण माने भल भाव शिखंतु एवं आपण वीडियो रे वायरल साउंड इफेक्ट लगांतु जहा द्वारा कि आपण वीडियोटी को देखा बहुत भल लागिबो बहुत सुंदर मध्य लागिबो एवं आपण ऑडियंस माने मध्य पसंद मध्य करिवे। जेमिति कि फ्रेंड्स आपण माने ए साउंड इफेक्ट टी सुनंतु केमिति लागुछि मु जेमिति किछि कहूछि ताहार जहा कि साउंड इफेक्ट टी आसुछि वीडियो रे किछि भी कहूथिबे एवं से जगह किछि भी लेखुथिबे से जगह रे आपण माने ए साउंड इफेक्ट को लगाई पारिबे जहा द्वारा कि बहुत सुंदर लागिबो। जेमिति कि आपण मा सुनि मदे पारुथिबे केमिति साउंड गुडी को होउछि आपण माननकु बहुत गुडी जहा कि साउंड मदे मिली जिवो आपण मा जेमिति साउंड मदे यूज करि पारिबे आपनकर टेक्स्ट रे एवं आपनक चैनल रो गूगल एडसेंस प्रॉब्लम जदि अछि ताहले आपण माने हम सहित कांटेक्ट करि पारिबे। मु डिस्क्रिप्शन रे इंस्टाग्राम लिंक मदे दे देछि आपण माने जाई कि मो इंस्टाग्राम को कमेंट करंतु आपनकर प्रॉब्लम को मु 100% मु सॉल्व करिबी। आपण माने मो ऊपर भरोसा रखंते एवं केवल हम सहित कांटेक्ट करंतु। चलंतु फ्रेंड्स बेसी देर न करी वीडियो को आरंभ करिबा। लेट्स स्टार्ट नाउ। कैपकट ऐप रे वीडियो को एडिट जदि करिवार अछि ताहले सर्वप्रथम VPN को ऑन कर नियंतु डाटा को ऑन करिकि ऑन कर नियंतु। चलंतु हमें ऑन कर नेबा देखि पारुछंती कनेक्ट लिखा हेछि कनेक्ट ऊपर क्लिक कर नियंतु देखि पारले संगे संगे कनेक्ट हे गला। चलंतु बे हमें बैक करिकि जाई कि कैपकट ऊपर क्लिक कर नेबा एवं देखि पारुछंती एही जगह रे प्लस आइकन अछि एवं न्यू प्रोजेक्ट लिखा हेछि एही जगह रे क्लिक कर नियंतु डायरेक्ट आपनकर गैलरी को नेकी जीवो आपण मन से जगह रे जे वीडियोटी को एडिट करिवार अछि से वीडियोटी को क्लिक करके नेकी आसीबे। चलंतु बे हम क्लिक कर नबा जो वीडियोटी को एडिट करिवार अछि से वीडियो ऊपर क्लिक कर नियंतु एवं देखि पारुछंती तलरे एड रो ऑप्शन टी अछि एही जगह रे देखंतु ए एड रो ऑप्शन रे क्लिक कर नियंतु मु मध्य क्लिक कर नउछि जेमिति क्लिक कर देबे आपनकर वीडियोटी आसिकी लागि जिवो तापर देखि पारथिबे गोटे बाडीटी रहिछि माने गोटे लाइन टी रहिछि एही लाइन टी को देखंतु एही लाइन टी को आपण माने फास्ट रे वीडियोटी को चले कि देखिबे जे जगह रे आपण माने वायरल साउंड इफेक्ट टी लगाबार अछि से जगह रे रखि नेबे ए बाडीटी को। चलंतु बे हम चले कि देखिबा फास्ट रे देखि पारछंती वीडियोटी चालुछि एबे चलंतु बे हम देखि पारले ए जगह रे YouTube रे लोगोटी आसुछि एही जगह रे मु वीडियो साउंड इफेक्ट लगाइबी एमिति तापर देखि पारथिबे समस्त तल रे ऑडियो रो ऑप्शन टी अछि एही जगह रे देखंतु एठी क्लिक कर नियंतु मु मध्य क्लिक कर नउछि तापर देखि पारथिबे स्टार ऑप्शन टी अछि एवं साउंड इफेक्ट्स लिखा हेछि एही जगह रे देखंतु एठी क्लिक कर नियंतु मु मध्य क्लिक कर नउछि VPN जदि कनेक्ट जदि हेछि ताहारे निश्चित भाव रे आपण माने समस्त फीचर को यूज करि पारिबे जहा कि देखि पारथिबे बहुत गुडे जहा कि साउंड इफेक्ट मध्य आसी जाइछि आपण माने देखंतु एही जारे देखंतु ट्रेंडिंग अछि तापरे हिट्स अछि टिकटॉक अछि सेल अछि एमिति बहुत गुडे जहा कि अछि आपण माने जहा भी यूज करिवार अछि यूज करि पारिबे केवल आपणकर VPN कनेक्ट हेथिबा दरकार जहा कि जारे देखंतु बहुत गुडे अछि एवं तलक मध्य एमिति स्क्रॉल करि पारिबे एमिति देखंतु बहुत गुडे अछि जहा भी यूज करिवार अछि यूज करि नेबे। फास्ट रे हम एही साउंड इफेक्ट को चले कि देखिबा चलेबार जदि अछि एही जगह रे क्लिक कर नेबे एही जगह रे चलंतु बे हम क्लिक कर नेबा एवं चलेइबा देखि पारिले साउंड इफेक्ट चालुछि। चलंतु बे हम यूज करिकि देखिबा आपण मन देखि पारथिबे राइट साइड रे प्लस आइकन टी अछि एही जगह रे देखंतु ए प्लस आइकन रे जेमिति क्लिक कर देबे आपनकर साउंड इफेक्ट यूज हे जिवो माने एड हे जिवो। चलंतु बे हम क्लिक करके देखिबा प्लस आइकन रे देखि पारले मु जेमिति क्लिक कर देले साउंड इफेक्ट टी आसिकी लागि गला से जगह रे। चलंतु बे हम एही साउंड इफेक्ट रो साउंड टी बढ़ाई देबा देखि पारछंती समस्त तल रे वॉल्यूम रो ऑप्शन टी अछि एही जगह रे देखंतु एठी क्लिक करिकि चलंतु बे साउंड टी बढ़ाई नेबा
ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି 500 ଅଛି ଏବେ ଆମେ 1000 କରିଦେବା ଏମିତି ଟାଣି ନେବା। ଦେଖିପାରିଲେ ସାଉଣ୍ଡ ଇଫେକ୍ଟଟି କେମିତି ବଢ଼ିଗଲା। ତାପରେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ତଳରେ ଲାଇଟର ଅପସନଟି ଅଛି। ଆପଣମାନେ ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ମଧ୍ୟ ୟୁଜ୍ କରିପାରିବେ ଏହି ସାଉଣ୍ଡ ଇଫେକ୍ଟକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯାହା ବି ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛି। ଭିଡ଼ିଓରେ ତ ଭଲ ଭାବରେ ଜାଣିପାରିଲେ କି କେମିତି ଭିଡ଼ିଓରେ ସାଉଣ୍ଡ ଇଫେକ୍ଟ ଲଗାଇବେ, ତାହା ବି ମଧ୍ୟ କ୍ୟାପକଟ୍ ଆପ୍ରେ ଯଦି ଜାଣିନଥିଲେ ଭଲ ଭାବରେ ଜାଣିପାରିଲେ। ଯଦି ଭଲ ଭାବରେ ଯଦି ପାରିଲେ ନାହିଁ ଗୋଟେ ଥର ଦେଖିକି, ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ ଆଉ ଥରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଏବଂ ଭଲ ଭାବରେ ଶିଖନ୍ତୁ ଏବଂ ଭଲ ଭାବରେ ଜାଣନ୍ତୁ। ଭିଡ଼ିଓଟି ଯଦି ଭଲ ଲାଗିଛି ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ନିଜର ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କୁ ସେୟାର କରିଦିଅନ୍ତୁ ଏବଂ ଚ୍ୟାନେଲଟିକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକି ରଖନ୍ତୁ, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଆମେ ଯେତେବେଳେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓଟି ପୋଷ୍ଟ କରିବୁ ଆପଣମାନେ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଦେଖିପାରିବେ। ଚାଲନ୍ତୁ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଏବେ ଆମେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖା ହେବା।